अगर ये एथलीट्स अपनी बाईसाइकिल में ऐसे पानी न भरें तो ये रेस में बुरी तरह हार जाएंगे। लेकिन क्यों, चलो बताता हूँ। दरअसल इन एथलीट्स को रेस में बिना रुके 100 किलोमीटर से भी ज्यादा साइकिल चलाना पड़ती है, और ऐसे में अगर ये पानी पीने के लिए बार बार रुकते हैं तो इनके लिए सिचुएशन बहुत खराब हो सकती है और ये रेस में हार सकते हैं। लेकिन रेस में इन्हें हाइड्रेट रहना भी जरूरी है, नहीं तो इनकी एनर्जी लॉस हो जाएगी, जिससे ये जल्दी थक जाएंगे और इनकी परफॉर्मेंस भी खराब हो जाएगी। इसीलिए इनकी बाईसाइकिल में एक वाटर टैंक फिट होता है जिसमें पानी भर लिया जाता है और हैंडल के पास वाटर टैंक में एक पाइप लगा होता है, जिससे ये साइकिलिंग करते करते पानी पीते